एक मरीज मेरे पास आया और बोला खोखने लगा। मैं बोला क्या हुआ? वो कुछ नहीं बोल रहा, सिर्फ खांसते जा रहा ऐसा खांसते जा रहा। उसका लड़का भी था सामने। मैंने बोला क्या हुआ? बोला कि 3 दिन से खांसी आ रही है और ठीक नहीं हो रही, इनका इलाज कर दो। मैं बोला ठीक है कोई बात नहीं, पहले इनका बीपी नापता हूँ, ब्लड प्रेशर चेक करता हूँ। ब्लड प्रेशर चेक किया था, ब्लड प्रेशर नॉर्मल, लेकिन उनका फीवर था 103 डिग्री फ़ारेनहाइट। फीवर 103 डिग्री, और बोल रहा कि खांसी नहीं, खांसी ठीक नहीं हो। मैं बोला यार इनको तो फीवर है और खांसी की बात करते हो, खांसी की वजह से बोला फीवर है। नहीं, बोला नहीं 103 डिग्री तुमको पता नहीं है कि इतना बुखार है? बोला नहीं डॉक्टर साहब 3 दिन से दवा चल ही रही है, आप इसका इलाज करो। मैं बोला ठीक है बैठाओ। 103 डिग्री बुखार था, मैंने उनको दवा लिखा और दिया कि ये दवा आप खा लो। कौन कौन सा दवा दिया मैं आपको लिख कर दिखा रहा हूँ। मैं ये दवा इनको दिया, टैबलेट, जैसे कि इधर से हम लिख देते हैं, टैबलेट सेफेक्जिम 200 mg दिया, टैबलेट एसिलाक 150 mg दिया, टैबलेट डेक्सोना, टैबलेट नीमोसलाइड जिसको बोले नीम से दिया। उसके बाद में और टैबलेट लुकास्ट प्लस, लिवोसिट्रीजिन और मोन्टेलिकास्ट रहता है, ठीक है, ये दवा दिया। और एक ये दवा दिया और बोला कि अभी इनको लेकर जाओ और शाम को आराम से अभी तुरंत इनको ठंडे पानी से पूरा पैर धो देना। उसके बाद में पैर धोने के बाद फिर सर धो देना पूरा ठंडे पानी से, फिर लेटा देना। अभी कुछ खाएं कि नहीं? बोले डॉक्टर साहब अभी कुछ खाए नहीं है। बोला अभी कुछ नहीं खाए हैं। मैं बोले ठीक है कोई बात नहीं, आप जाओ कर खाना हल्का फुल्का खिला देना। उसके बाद में तब दवा खिलाना और आराम से ठंडे पानी से पूरा शरीर पोंछ देना। बुखार तो थोड़ा सा कंट्रोल हो जाएगी, क्योंकि बुखार 103 डिग्री बहुत ज्यादा है। नहीं, बोला नहीं डॉक्टर साहब आप इधर ही खिलाओ, हम घर लेके जाकर क्या करेंगे, अब खांसी भी नहीं ठीक होगी। नहीं, बोला यार लेकर जाओ ठंडे पानी से नहाओ, हल्का फुल्का धो लो उनका सर पैर। बोला डॉक्टर साहब अभी नहा धोकर ही इनको लेकर आए हैं, नहला के ही आए इनको। मैं बोला ठीक है लेकर जाओ, इधर पेशेंट ज्यादा मरीज रह गए, वो ज्यादा दिक्कत होगी और खांसेगा तो पूरा पब्लिक परेशान होगी इधर के ना, और पेशेंट आएंगे। बोला नहीं डॉक्टर साहब हम इनको ठीक कर दो तो हम ही लेकर जाएंगे। बोला ठीक है यार परेशान करो। ओके, इनको लिटाया, दवा दिया, खिलाया। उसके बाद में मैं बोला जब बुखार कंट्रोल थोड़ा आ जाता है तब इंजेक्शन लगाता हूँ खांसी उसी का, ठीक है? बोला ठीक है डॉक्टर साहब, मैं खुंगाई से आ रहा, मतलब अंदर से मार्केट से आ रहा हूँ। मैं बोला ठीक है कोई बात नहीं, आप इधर बैठो। बोला नहीं डॉक्टर साहब हम बाजार करके आए तब तक ये दवा खा रहे। दवा उसका लड़का चल गया दवा, और इधर खांस रहा इधर पूरा पब्लिक। भाई इनको क्या वो टीबी तो नहीं हुआ क्या? मैं बोला सब कोई मरीज यार उनको बताना पड़ रहा है। शुरू में तो देखा हैरान हो सके कि ये दारू शराब तो नहीं पिया है, कि इसको क्या हो गया है बुढ़े को। मैं बोला ठीक कोई बात नहीं। उसके बाद में 2 घंटे के बाद थोड़ा थोड़ा करके 100 डिग्री आया बुखार, 101 या 102 डिग्री बुखार आया। तो मैंने एक इंजेक्शन लगाया और बोला ये इंजेक्शन लगा देता हूँ। तो बोले डॉक्टर साहब बुखार उतरा नहीं, पूरा हाइट था पूरा शरीर का। मैं बोला कोई बात नहीं, उतराया जैसे कि 103 डिग्री था 100 डिग्री पे आएगा, लेकिन टेम्परेचर से पूरे शरीर अभी भी गर्म रहेगा, अभी भी दवा खा लिया है कोई बात नहीं। लेकिन फिर भी और उसके साथ साथ सेफेक्जिम के साथ साथ एक पैरासीटामोल, सॉरी भूल गया था, पैरासीटामोल 500 mg का दिया था। उसके बाद में बोले कोई बात नहीं दवा खिलाओ ठीक हो जाएंगे, खिला दिया है। अभी जब थोड़ा सा और नॉर्मल एकदम 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट नॉर्मल बुखार है, लेकिन था 103 डिग्री बुखार। तो अभी जो दवा खिलाया था ये सब दवा तो करके तो वो 100 डिग्री आया था, लेकिन पूरा शरीर फिर भी गर्म था, ताप गर्म हीट था। मैं बोला अभी 2-3 घंटे के बाद में शाम को जब 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट आएगा तब एकदम नॉर्मल बुखार होगा। अब इंजेक्शन लगा देते हैं और आप लेकर जाओ घर। तो मैंने उनको इंजेक्शन ए लगाया, इंजेक्शन मैंने सर्दी खांसी के लिए लगाया। बहुत ज्यादा खोस रहा, 2 मिनट पे धमाधम खांस रहा। उसके बाद में हाइड्रोकोर्टिसोन 100 mg में लगाया, आईबी यानी आईबी लगाया, ठीक है, हाइड्रोकोर्टिसोन लगाया। उसके बाद में थोड़ा सा आराम से लेट गया। उसके बाद में मैं बोला कि अब इनको लेकर जा। नहीं, बोला नहीं डॉक्टर अभी भी 1 घंटा रहेंगे हम। मैं बोला कोई बात नहीं, आप आराम से, आप ही का घर है, आप हॉस्पिटल है, कोई बात नहीं, आप इधर बैठिए। जब आराम से एकदम ठीक हो गया उसके बाद में बोला इतना हुआ, बोला कि कितना? मैं बोला
500-600 मैंने बोला कुछ कि इतना हुआ है। और एक हिचने हुआ ना फ्लूटिकासोन, वो भी बोला कि डॉक्टर साहब है, वो पहले से दवा चल रहा था, वो दवा है। मैं बोला ठीक है कोई बात नहीं, अब इनको लेकर जाओ, कल फिर दोबारा लेकर आना। तो अभी आए थे, उसके बाद में उनका तो ठीक था आज।